Hello friends, today I will introduce you to the word aviation. ये aviation word का meaning क्या है? चलो आज हम जानते हैं. Aviation, the sector in which the design, manufacturing and operation of aircraft take place. ये एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे एयरक्राफ्ट की डिजाइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग और एयरक्राफ्ट का ऑपरेशन किया जाता है. ये ऑपरेशन मतलब एयरक्राफ्ट को चलाना है. इसकी टाइप्स पे type of aviation: civil aviation and military aviation. The subpart of civil aviation: commercial and general. And the example of military aviation are Air Force and BSF. Now, question comes: what is the commercial and general aviation? अब आगे इनकी दो टाइप्स हैं, शेड्यूल एंड नॉन शेड्यूल. शेड्यूल मीन्स प्री प्लान फ्लाइट्स, जो पहले से ही प्लान हुई होती हैं. जैसे दिल्ली से मुंबई पहले से शेड्यूल कर दिया कि हाँ नेक्स्ट मंथ की इतनी तारीख को या इतने टाइम को ये फ्लाइट टेक ऑफ करेगी, तो मतलब वो उस टाइम पे ही टेक ऑफ करेगी, मतलब ये शेड्यूल हो गया. अब नॉन शेड्यूल मतलब जो रेगुलर बेसिस पे नहीं उठती. नाउ व्हाट इज जनरल एविएशन? जनरल एविएशन इंक्लूड्स प्राइवेट सेक्टर लाइक प्राइवेट एयरक्राफ्ट, एग्रीकल्चर एविएशन, लॉ इन्फोर्समेंट, मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन एक्सेट्रा. ये सारे प्राइवेट सेक्टर में आ जाते हैं एक तरह से. लाइक कोई बिजनेसमैन है, उसको अपने अकॉर्डिंगली अपने टाइम पे जब वो चाहे तो वो जा सकता है, तो वो सब जनरल एविएशन में आ गया. ये एग्जांपल है हमारे मिलिट्री एविएशन का, जिसमें एक जेट दिखाई दे रहा है जैसे आप. थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो. प्लीज लाइक, सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन.